नमस्कार दोस्तों, हमारी एक और नई वीडियो में आपका स्वागत है। आज हमारे पास ये अनार है, इससे वेल्डिंग करके आपको दिखाएंगे। अनार की पावर से वेल्डिंग करेंगे। तो हमारे पास ये एक कप और एक जब ब्लेड है, तो इनके हैंडल को और एक जब ब्लेड को हम वेल्डिंग करके दिखाएंगे। तो हमने इसे लगा लिया। अब इस अनार को जला के आपको दिखाते हैं कि वेल्डिंग होती है या नहीं होती। तो दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो अब हम देखते हैं वेल्डिंग हुई या नहीं हुई। तो देखिए दोनों पिघल के आपस में जुड़ चुके हैं। देखिए एकदम बढ़िया से जुड़ चुके हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू।